जी हाँ, ये है वो शॉर्ट बोतल साइलेंसर जिसको आप उड़ता पंजाब के नाम से जानते हैं। पहले मैं लॉन्ग बोतल लगवाने गया था, पर मुझे वहाँ दुकानदार ने बताया कि आप शॉर्ट बोतल लगवाइए, क्योंकि मुझे हेवी साउंड चाहिए था। और हेवी साउंड के लिए शॉर्ट बोतल से ज़्यादा कोई आपको साउंड नहीं देगा। ना ही आपको वाइल्ड बोर्ड में मिलेगी, ना ही डॉल्फिन में मिलेगा, और ना ही आपको कोबरा में मिलेगा। सबसे हेवी साउंड और किसी में मिलता है एग्जॉस्ट में, तो है शॉर्ट बोतल साइलेंसर में। चलिए पहले मैं आपको इस शॉर्ट बोतल साइलेंसर का साउंड टेस्ट करके दिखाता हूँ। कितना ज़बरदस्त और हेवी साउंड है, मैं आपको भी इसको साउंड टेस्ट करके दिखाता हूँ। चलिए अब मैं आपको इसका पटाखा टेस्ट करके दिखाता हूँ, कितना जबरदस्त इसमें से साउंड क्रिएट करता है पटाखा टेस्ट करने के बाद। चलिए पटाखा टेस्ट के बाद अब मैं आपको इसका राइडिंग टेस्ट करके दिखाता हूँ। राइडिंग में इसका कैसा साउंड क्वालिटी है, कितने हेवी है, आपको राइडिंग में ही मालूम चलेगा। अब मैं आपको इसको राइडिंग करके बताता हूँ इसका हेवी साउंड कितना है। और ये देखिए थंडरबर्ड 350X का ये लुक है, ये रेड कलर में है। तो मुझे काफ़ी अच्छी कलर पसंद आया था, इसलिए मैंने ये लिया था। और मुझे इसमें जो एग्जॉस्ट लगा था वो अच्छी नहीं लगी, क्योंकि उसमें थोड़ा भी साउंड क्वालिटी उसमें सही नहीं है, और ना उसमें आपको कुछ वैसा क्वालिटी आपको मिलेगी जो आपसे चाहिएगा। आपको इसी में वो क्वालिटी मिलेगी थंडरबर्ड में और ये शॉर्ट बोतल साइलेंसर में। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए, और मैं कोशिश करूँगा जितना बढ़िया से बढ़िया वीडियो हो आप लोग के लिए अपलोड करता रहूँ।